हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं नरेंद्र लेके आया हूँ आपके लिए एक नया वीडियो। हमारे पास है इन्फिनिक्स हॉट 10 चार्जिंग जैक रिप्लेस करके दिखाएंगे बहुत ही आसान तरीके से। तो हम इसे ओपन करते हैं। ये हमने ओपन कर लिया है। अब नीचे का कवर निकालेंगे। ठीक है दोस्तों, ये हमने कवर निकाल दिया है। अब इसके चार्जिंग के पत्ते को निकालेंगे। ठीक है दोस्तों, आयरन की मदद से वाइब्रेट मोटर को निकालेंगे। ये हमारा चार्जिंग जैक है। इसे हम निकाल के दूसरा लगाएंगे। ठीक है दोस्तों, हमारा वीडियो को पूरा देखना ताकि आपके अच्छे से समझ में आए। पत्ते को हम दबा के रखेंगे ताकि ये हिले ना। पेस्ट लगाएंगे। हॉट गन की मदद से इसे गर्म करेंगे। आसानी से चार्जिंग जैक निकल जाएगा हमारा। ठीक है दोस्तों, ये हमारी हॉट गन है। हल्की हीट लगाएंगे इसमें और ये हमारा जैक निकल चुका। प्रिंट को अच्छे से क्लीन करेंगे हम ताकि शोल्डर दोबारा से अच्छे से हो। ठीक है दोस्तों, ये हमने जैक लगा दिया है। हल्के हाथ से चिमटी के सहारे से दबाएंगे इसे हल्के से। और जैक हमारा अच्छे से सेट हो चुका है। ठीक है दोस्तों, हमारा चार्जिंग जैक सेट हो गया। अब इसके प्रिंट अच्छे से सेट करेंगे। पेस्ट लगाएंगे। और ये हम प्रिंट जोड़ेंगे। ध्यान रखना है इस बात का कि हमारा प्रिंट एक दूसरे से टच ना हो, नहीं तो फ़ोन शॉर्टिंग दिखाएगा और चार्जिंग शो नहीं करेगा। ठीक है दोस्तों, ब्रश के सहारे इसे क्लीन करेंगे। थिनर से अच्छे से साफ़ करेंगे और फिर से एक बार और सोल्ड करेंगे। और ये हमारा चार्जिंग जैक लग के तैयार हो गया। इसे हम बोर्ड में लगाएंगे, चार्जिंग करके चेक करेंगे। ठीक है दोस्तों, अच्छे से हमने बोर्ड को लगा दिया है। ये वाइब्रेशन मोटर के तार जोड़ेंगे, रेड वाला प्लस में और एक माइनस में। कवर लगाएंगे हम और इसमें पेच लगा देंगे और चार्जिंग चेक करेंगे। ठीक है दोस्तों,
चार्जिंग लगा के चेक करेंगे। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। ठीक है दोस्तों, जय श्री कृष्णा।